So hello students, welcome to EduTap. Today I'm going to share with you some free online courses that can help you self prepare for NABARD grade examination in a big manner. Not only the name of the sources, but in this video I'll also discuss with you how to find these sources, what you'll have to type or exactly look for in these courses, and how you will cover these courses for your NABARD examination. But before I discuss these name, I'll tell you these sources. There is one thing that you need to keep in mind. Dekho, whenever you are self preparing, getting the source is not the problem, but yes, वहाँ पे एक्स्ट्रा एफर्ट फ्रॉम योर साइड नीड टू बी कम इन टर्म्स ऑफ टू फाइंड आउट व्हाट एग्जैक्टली यू नीड टू एक्सट्रैक्ट फ्रॉम दी सोर्सेज फॉर योर एग्जाम प्रिपरेशन. दैट मीन्स एग्जाम ओरिएंटेड इन सोर्सेज को बनाने के लिए आपको मेहनत करनी है. दैट इज कस्टम सोर्स यू विल हैव टू प्रिपेयर यूजिंग दीज विल बी रॉ इन्फॉर्मेशन सोर्सेज, राइट? बट विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स जंप इन टू फर्स्ट ऑफ ऑल द नॉन मेरिट सेक्शन वेयर वी विल टॉक अबाउट द QRE. सो व्हाइल वी आर टॉकिंग अबाउट द क्वांट, रीजनिंग एंड इंग्लिश, यहां देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल क्वांट्स वाइल आई टॉक अबाउट, दीज थ्री आर द फ्री यूट्यूब चैनल्स फ्रॉम वेयर यू कैन गेट ऑल द वीडियोस दैट यू नीड. सो हियर यू सी बैंकिंग वाला, मैग्नेट ब्रेन एंड करियर डिफाइनर आर द ऑप्शन. नो नीड टू टेक द स्क्रीनशॉट. अगर ले रहे हो तो ओके, थोड़ा सा रुक जाओ, अभी क्वांट ही शो हुआ है. नेक्स्ट आई विल शो यू द क्लासेस फॉर रीजनिंग. If you struggle with the reasoning, there are some absolutely great channels that you can take help with, and these will help you prepare for reasoning as well, right? So I have also mentioned the name, and यहाँ पे इसके बाद English के लिए if I talk about, so English के लिए these are some channels, Ajay, Tarun and Utkarsh classes are some channels that you can refer to, right? So I'll just move on. So please do take the screenshot अगर ले रहे हो तो, और अगर आप screenshot ले लिया है तो feel free to dump it in the trash. Why I'm saying this? देखो, NABARD में QRE, that is your Quant Reasoning English, is the non-merit section, right? यहाँ पे देखो, जितने भी आपको ऑप्शन दिख रहे हैं, they have clearly mentioned what exam they are targeting, all banking insurance examination, right? तो वहाँ पे IBPS, RBI, SBI clerk, are you preparing for this examination? If you are, along with NABARD, you are also targeting these examination, go ahead. इन सोर्सेज को डेलिजेंटली फॉलो करो, बट नॉट इन दैट केस योर अप्रोच शुड बी डिफरेंट. यहाँ पे ओनली फॉर यू नो, लेट से फॉर ओनली क्वांट, यू कैनॉट वॉच 91 वीडियोज, यू कैनॉट गो 63 वीडियोज, 77 वीडियोज. इट इज अ बिग वीडियो. ARD, ESI या करंट अफेयर में इट कैन गिव यू रिजल्ट, बट क्वांट रीजनिंग इंग्लिश में नो. सो वट वुड बी अ बेटर अप्रोच? So that I'm going to tell you. So first of all, for QRE, I have always said, first of all, non-merit hai. Second, yahan pe understanding is not enough. Understanding aapki static portion mein kaam aati. Yahan pe, rather than understanding, more focus should be given to the practice. And aapko ab main jo sources bataungi, again, these sources are free. Wo aapki help karenge practice ke saath of QRE. So that will be first of all your, this particular website of India Bix. So, I'll show you this website and then I'll tell you what is so great about this website. So let's move to this website. So what you will have to do, either you can go and check this particular URL given in the PDF, or what you can do, you can just type India Bix, the name of the website. Okay? See, it is already showing you. So India Bix pe jaake, this is the website that you will have to look for. Once you go there, here it will show you general aptitude, verbal reasoning and everything, current affair also, right? Current affair ke liye to nahi, but QRE ke liye I'll highly recommend you. So let's say you want to practice for QRE. Ab aapko yahan pe kya karna hai? QRE ke liye just go into this particular section. Jaise NABARD ke liye DI is very important, to aapko DI mein click karna hai. Then you will see it will give you the all type of DI that are there. Let's say today I want to practice for pie charts. So I'll just open it and it will show me different question, right? So yahan pe aapko 12 questions ki easily practice mil jati hai. There you go, you can attempt these question very easily. But ma'am, hume to basics nahi aate. In that case, what can I do? Mujhe NABARD ke liye, I don't know what kind of question are asked, where I can get this help. Ye dekho, agar clear nahi hai, to tum jo bhi tayari kar rahe ho, that will be directionless. और डायरेक्शनलेस चीजें का कोई डेस्टिनेशन नहीं होता. सो इफ योर डेस्टिनेशन इज NABARD, यू नीड डायरेक्शन. उसके लिए व्हाट आई वुड रिकमेंड यू, देखो अगेन आपने क्या करना है, यहाँ पे विष्णु सर की जो QRE की प्लेलिस्ट है, दैट यू विल हैव टू फॉलो, राइट? यहाँ पे यू विल हैव टू गो NABARD स्पेसिफिक क्वांट, NABARD स्पेसिफिक रीजनिंग, ऑल्सो द स्ट्रैटेजी, हाउ टू अप्रोच द सिलेबस, व्हाट टू डू विथ सिलेबस, यू विल गेट ऑल द गाइडेंस राइट हियर. सो गो वॉच दिस, इसको थोड़ा सा चेक करके इसको फॉलो करो.
These two sources will be more than enough for your non-merit section of Quant, Reasoning and English. इन तीनों के लिए आपको मिल जाएगा. Then again coming to our website, देखो वहाँ पे Quant तो I have shown you कि DI आपको easily मिल जाएगा. But that is not it. You will also get the practice of English. You will also get the practice of Reasoning here. If I talk about the English, just go into the verbal ability. Here you will see all the topic that are there in your NABARD syllabus. Common with NABARD syllabus are here. So let's say आपके कॉम्प्रीहेंशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर नाबार्ड एग्जामिनेशन. जस्ट क्लिक ऑन दिस, यू विल बी एबल टू सी डिफरेंट क्वेश्चन. सो 23 सेक्शंस आर देयर. इजीली यू कैन फाइंड क्वेश्चन लाइक दैट एंड यू कैन अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन. आई होप यहां से यू आर एबल टू नो कि इंग्लिश की प्रैक्टिस भी आपकी सेम सोर्स से हो जा रही है. तो क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश, वन सोल्यूशन विल बी दिस, राइट. बस आपको ये ध्यान रखना है द टॉपिक दैट यू आर गोइंग टू अटेम्प्ट शुड बी इंपॉर्टेंट फॉर योर नाबार्ड एग्जामिनेशन इफ यू आर प्रिपेयरिंग ओनली और सोलली फॉर नाबार्ड. Again, if you are preparing for other banking examination, go ahead with the sources that I have already told you, right? So this is about it. Now let's talk about the, क्योंकि quant, reasoning, English के अलावा we also have decision making and computer. So decision making and computer के लिए तो देखो, first computer when I'll have to talk about, तो computer के लिए आपकी एक website है Geeks for Geeks. तो rather you can go look for this course. और what I would recommend you, यहाँ पे थोड़ा सा आपको navigate करने में दिक्कत होगी. So what you do, you have this particular URL. Just copy this URL and go for this, right? So let me just copy this URL and I'll show you ki what you need to do in this particular website. So I have copy this URL, then I'll move to my website, this particular page again of the Chrome, then I'll copy it here, okay? And once you go there, it will show you computer ka aapka ye page khul jata hai of basic computers. That is only required for your NABARD. ज्यादा सोर्सेस पे जाके चैनल्स को फॉलो करके यू आर रीडिंग द बेसिक कंप्यूटर एवरीथिंग, दैट इज नॉट रिक्वायर्ड. को थोड़ी सी हेल्प, यस यू कैन टेक ऑफ आर फ्री यूट्यूब चैनल, बट यहाँ पे बेसिक्स आपको यहाँ से मिलेंगे, राइट. सो हियर यू सी ऑल द चैप्टर्स दैट आर देयर दैट यू विल हैव टू डू. अब इसमें भी देखो इंपॉर्टेंट थिंग यू विल हैव टू नो कि क्या है आपके नाबार्ड के सिलेबस में, दैट यू नीड टू डू. जैसे कि आपका जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो रिगार्डिंग दिस यू विल गेट ऑल द इन्फॉर्मेशन हियर कि किसको क्या कहते हैं. इन्हें देखो पिक्चर विक्चर की फॉर्म में इजिली यू विल बी एबल टू अटेंड दिस, राइट. तो यहाँ पे आपको बहुत हेल्प मिल जाती है इस पर्टिकुलर वेबसाइट गीक्स फॉर गीक्स से, राइट. Again, I would recommend you rather than navigating in the website, you just go copy the URL and use this website. इसके अलावा देखो computer के लिए you have the marathon classes that was taken by Jalas sir. अभी ली थी, इसी month की marathon classes हैं, so fresh आपके पास रहेगा. It we have completed whole syllabus इस particular marathon के through that you are going to see here. 100% हमने syllabus को cover कर रखा है. तो आपने एक तो website use करना है Geeks for Geeks, उसके साथ स्ट्रक्चर के लिए अगेन यू विल हैव टू टेक द हेल्प ऑफ दिस पर्टिकुलर मैराथन. डिसीजन मेकिंग के लिए टू बी वेरी ऑनेस्ट यहाँ ऐसा कोई बड़ा सोर्स नहीं है दैट यू कैन रेफर टू, तो वहाँ पे थोड़ी दिक्कत हो सकती है. बट रिगार्डलेस चेक द सिलेबस. सिलेबस की जो टॉपिक है दैट यू विल हैव टू फाइंड आउट. कुछ जो आपके एथिक्स के साथ इंपॉर्टेंट है वो आपको यूपीएससी चैनल्स पे मिल जाते हैं. बट बिसाइड दिस व्हाट आई वुड रिकमेंड यू, माय बेस्ट सजेशन विल बी गो विद दिस मैराथन. लास्ट ईयर की मैराथन है, डिसीजन मेकिंग में कुछ चेंज नहीं हो रहा. इस मैराथन को देखो और इस साल की मैराथन को आप अच्छे से फॉलो करो, इट विल बी मोर देन एनफ. क्योंकि देखो डिसीजन मेकिंग में कट ऑफ इज नॉट लाइक इट इज गोइंग अराउंड 8-7. कट ऑफ आपकी 1 मार्क्स 2 मार्क्स जाती है. लास्ट ईयर इट वॉज 1.5, यू कैन एक्सपेक्ट 2 और 2.5 it to be this year. So 3-4 question आपके easily एक ही marathon से निकल जाते हैं. उसके अलावा आप जितना additional effort डालोगे वो आपके chances को increase कर देता है through clear the decision making section. I hope ये आपको clear हो गया हो. Now ये सारे हमारे हो गए non-merit section. Now let's address the elephant in the room, that is of merit section. तो merit section में सबसे पहले let's talk about the ARD static. ARD static में देखो दो online sources that I would recommend you would be TNAU also of the ICAR e-course. Both of these website are not easy to navigate. That is something I want to show you. कि ऐसा नहीं है कि ये website आपको एक तो 100% material देगी, दूसरा it is not for somebody preparing for NABARD. तो यहाँ पे you will have to be very selective. यहाँ पे आपको extract करने की art को सीखना होगा. So for that what you will do, so let's learn how to use these websites. तो पहले आपने क्या करना है, syllabus देखना है, PYQ देखना है, note down the topic that you need to do. उसके बाद आपकी एक्चुअल में सोर्सेज यूज करने की प्रैक्टिस हो जाएगी, स्टेप 0 वंस यू हैव डन. सो अब इन वेबसाइट्स को कैसे यूज करना है थोड़ा सा ये देख लेते हैं, राइट. सो लेट्स से आपने TNAU में एक आपका टॉपिक होता है एक्वाकल्चर, दैट इज इंपॉर्टेंट, यू वांट टू लुक फॉर दैट पर्टिकुलर टॉपिक. सो व्हाट यू विल डू, यू विल जस्ट टाइप द नेम ऑफ एक्वाकल्चर.
followed by ई कोर्स. इट विल टेक यू टू अ पेज लाइक दिस. अब यहां से आपका असली काम शुरू होता है. वंस यू ओपन दिस पेज, द फर्स्ट लिंक दैट यू आर गेटिंग दैट यू विल हैव टू ओपन. नाउ द लिंक इट विल टेक यू टू दिस पर्टिकुलर कोर्स इज फॉर समबडी हु इज प्रिपेयरिंग फॉर योर एक्चुअल में फिशरीज. सो यहाँ पे हाउ यू विल हैव टू यूटिलाइज, देखो यू विल हैव टू गो इन द इंडेक्स. इंडेक्स में यू विल हैव टू फाइंड आउट आपके पी वाई क्यू एंड सिलेबस में वट टॉपिक्स आर देयर दैट यू नीड टू कवर फ्रॉम दिस पर्टिकुलर थिंग. जैसे कि हियर यू कैन सी द हिस्ट्री ऑफ एक्वाकल्चर इज देयर, द डेवलपमेंटल हिस्ट्री दैट इज देयर, दैट इज नॉट रिक्वायर्ड. सो यू विल लीव इट, यू विल मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक एंड यू विल सी हियर डिफरेंट टाइप ऑफ एक्वाकल्चर सिस्टम आर मैंशन. दैट इज समथिंग दैट यू नीड टू डू. सो वट यू विल डू, यू विल जस्ट ओपन दिस पर्टिकुलर वेबसाइट एंड इट विल शो यू वट यू आर गोइंग टू रीड. राइट, तो ये बेसिक में ये आपको बता रहा है व्हाट आर द क्लासिफिकेशन दैट यू नीड टू डू. इफ यू वांट टू नो अबाउट द बेसिक्स ऑफ ऑन द बेसिक्स ऑफ सैलिनिटी यू विल जस्ट प्रेस ऑन दिस. इट विल शो यू कि दीज आर डिफरेंट काइंड ऑफ डिफरेंट फ्रेश वाटर फार्मिंग दैट यू विल हैव टू डू एंड व्हाट इज डिफरेंट व्हाट इज फ्रेश वाटर फार्मिंग. देन सिमिलरली फॉर ब्रैकिश वाटर यू विल हैव टू क्लिक ऑन दिस. देन फॉर मरीन वाटर यू विल हैव टू क्लिक ऑन दिस. ऐसे में आपको एवरीथिंग दैट यू नीड टू नो यू विल बी एबल टू टैकल इट हियर थ्रू एक्वाकल्चर ई कोर्स वी हैव प्रेस. सो ये था ई कोर्स को कैसे यूज करना है. इन अ सेम मैनर आपने बस थोड़े से वर्ड्स चेंज कर देते हैं. सेम एक्वाकल्चर यहाँ पे आपने ई कोर्स दबाया था. रादर नाउ यू विल लुक फॉर टी एन ए यू. एक्वाकल्चर के बाद वट यू विल टाइप टी एन ए यू एंड यू विल सर्च फॉर इट नाउ. ओके, सो हियर देखो टी एन ए यू में आपको फिशरीज टॉपिक मिलेगा रादर देन एक्वाकल्चर. अब इसमें क्या करना है, वंस यू प्रेस दिस इट विल टेक यू टू अ होम पेज. यहाँ पे आपको फ्रेश वाटर एक्वाकल्चर करना है. सो यू विल ओपन दिस, इट विल टेक यू टू द क्लासिफिकेशन अगेन. इफ यू वॉन्ट टू नो अबाउट द कार्प देन जो कि आपका नाबार्ड के लिए इंपॉर्टेंट है, यू विल ओपन दिस. यहाँ पे आपको डिफरेंट चीजें बता देगा. यू विल हैव टू नो अबाउट द कार्प कल्चर दैट इज गिवन हियर. इसको आपने ऐसे देखना है. अगेन इतना सब कुछ इज नॉट रिक्वायर फॉर नाबार्ड, इसीलिए यू विल हैव टू नो वट इन्फॉर्मेशन डू यू एक्चुअली रिक्वायर. ये सब जो दे रखा है वीड हर्बिसाइड ब्रांड नेम दैट इज नॉट रिक्वायर. राइट, थोड़ा सा आपको फिशेज के नेम देखने होंगे दैट इज इंपॉर्टेंट. उसके बाद प्रिडेटरी फिश ये सब भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है. तो आपको थोड़ा सा इसमें यूटिलाइज करना सोर्स को सीखना होगा. जैसे कि पीएच है दैट इज इंपॉर्टेंट फॉर योर नाबार्ड एग्जामिनेशन. अगेन कितने तरह के पीएच है, कौन से मेन्योर है दैट इज नॉट रिक्वायर्ड. तो यहाँ पे आपका यही आपके साइड से जो एफर्ट आता है सेल्फ प्रिपरेशन में यही आता है टू नो वट टू डू एंड टू नो वट नॉट टू डू फ्रॉम अ पर्टिकुलर टॉपिक फॉर योर प्रिपरेशन. आई होप यहाँ से आपको कंप्लीट क्लैरिटी मिल गई है. देर इज नो फर्दर डाउट. राइट, सो अगेन उसके अलावा आपने क्या करना है, देखो यू कैन रीड थ्रू दिस बट अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है टू अंडरस्टैंड सम कॉन्सेप्ट देन यू विल हैव टू यूटिलाइज द यूट्यूब चैनल ऑफ एड्यूटैप. देयर यू विल गेट द एआरडी स्टैटिक की लाइव रिविजन क्लासेस. सो दीज आर टेकन बाय शामली मैम. दीज क्लासेस आर गोइंग ऑन, आप इनको फुल्ली यूटिलाइज करो एंड स्टैटिक नॉलेज इज समथिंग दैट इज नॉट गोइंग टू चेंज. तो अगर आप नेक्स्ट साइकिल के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं ऑल दीज सोर्सेज कैन बी वेल यूटिलाइज एक्सेप्ट द करंट अफेयर. उसके अलावा ऑल दीज सोर्सेज विल रिमेन रेलेवेंट. सो दिस इज अबाउट द एआरडी स्टैटिक. लेट्स मूव टूअर्ड द ईएसआई स्टैटिक. तो ईएसआई स्टैटिक के लिए देखो मुंडराल सर का चैनल है दैट यू कैन फॉलो. तो अगेन यहाँ पे देखो 26 वीडियोस हैं दैट एस एच आर नॉट रिक्वायर्ड फॉर योर नाबार्ड एग्जामिनेशन. सो यू विल हैव टू लुक फॉर द रेलेवेंट. इसी प्लेलिस्ट में जो रेलेवेंट आपकी वीडियोस हैं दैट यू विल हैव टू लुक फॉर. उसके अलावा पढ़ने के लिए आपने क्या करना है, सो देयर इज अ वेबसाइट ऑफ इकोनिब. सो यू विल हैव टू लुक फॉर दिस वेबसाइट. अगेन यू कैन गो फॉर द यू आर एल दैट इज गिवन हियर और वट यू कैन डू, यू कैन जस्ट टाइप द इकोनिब एंड यू विल बी एबल टू सी दिस. राइट, सो लेट्स ओपन अनदर टैब एंड अगेन यहाँ पे देखो जो आपका फर्स्ट लिंक ओपन होगा दैट यू विल हैव टू ओपन. वंस यू ओपन दिस लिंक ये आपकी वेबसाइट खुल जाती है. नाउ देखो यहाँ पे नेविगेट करना थोड़ा सा दिक्कत होता है. सो आई विल शो यू हाउ टू नेविगेट दिस पर्टिकुलर वेबसाइट एंड हाउ टू यूटिलाइज दिस पर्टिकुलर वेबसाइट फॉर योर प्रिपरेशन. सो फॉर दैट व्हाट यू विल हैव टू डू, जस्ट गो इन द इनसाइक्लोपीडिया में आप जाओ एंड लुक फॉर द ब्राउज बाय द टाइटल्स. ओके, जस्ट गो फॉर दैट and here all the topic that are there
That is important for your NABARD examination that you will have to look for and that will be open. Let's say balance of payment. Very important topic for your NABARD examination. Once you open this, it will show you what balance of payment is along with the example. Example mein dekho, you will have to see ki agar example India ka nahi hai, toh uspe bahut focus mat karna. Just for understanding, utilize this particular example. राइट सो ये आप करोगे ईएसआई स्टैटिक के लिए. आई होप यहाँ पे ईएसआई स्टैटिक में फर्दर कोई आपको डाउट नहीं है. नाउ गोइंग फॉर द करंट अफेयर दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड मोस्ट रेलेवेंट एंड मोस्ट कंफ्यूजिंग पार्ट. लेट डिस्कस दैट ऑल्सो. सो करंट अफेयर में देखो आपने बहुत ज्यादा सोर्सेस के लिए नहीं जाना. हैव लिमिटेड सोर्सेस. ये सोर्सेस कौन से होंगे पढ़ने के लिए? यू विल हैव टू यूज द लाइव मिंट. पढ़ने के लिए यू विल हैव टू यूज द कृषि जागरण एंड पीआईबी. इन सभी को आप ऑनलाइन सोर्सेज को देख सकते हो. आई विल ओपन द पीआईबी फर्स्ट ऑफ ऑल एंड आई विल शो यू हाउ टू यूटिलाइज दिस पर्टिकुलर वेबसाइट अगेन. तो आपने क्या करना है, बस सर्च इंजन में यू विल हैव टू लुक पीआईबी. सो पीआईबी में देखो, गो इन दिस वेबसाइट एंड अगर आप जिस टाइम पे खोल रहे हो इट विल शो यू द न्यूज ऑफ दैट डे. राइट, आपको क्या चाहिए उसके अलावा, जो पुरानी न्यूज चाहिए उसको कैसे नेविगेट करते, दैट आई विल शो यू. तो यहाँ पे ये आपकी आज की न्यूज खुल जाती है. नाउ व्हाट यू विल हैव टू डू, इसमें आपने किस पे जाना है, प्रेस रिलीज पे, ऑल रिलीज. ओके, यहाँ पे देन यू विल हैव टू लुक फॉर डेट. जैसे कि आज 19 है तो आई वांट टू लुक फॉर 9. तो जस्ट गो फॉर 9. इट विल शो यू ऑल द रेलेवेंट न्यूज फॉर 9. यहाँ पे देन देखो यू विल हैव टू नो कि ठीक है कम्युनिकेशन को यू कैन कीप एट लो प्रायोरिटी, बट एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर की न्यूज को यू विल कीप हैव टू कीप एट हाई प्रायोरिटी. तो ऐसे करके आप नेविगेट करोगे. यहाँ पे आपको स्कीम, रिपोर्ट एंड करंट अफेयर तीनों से रिलेटेड सर्टेन पार्ट आपका कवर हो जाएगा. सब नहीं बट सर्टेन कुछ पार्ट आपका कवर अच्छा खासा हो जाएगा, नॉट ऑल द न्यूज. तो आफ्टर दिस व्हाट यू विल हैव टू डू, आपका ये हो जाता है पीआईबी. देन कृषि जागरण अनदर सोर्स दैट वी हैव, दैट ऑल्सो वी विल ओपन. So this is the Krishi Jagran that you will have to open. Yahan pe you will get all the relevant information related to your NABARD examination, related to ARD, that is Agriculture and Rural Development. Specially agriculture ki news pe ye thoda sa zyada focus karega. So this is the website. You will again get all the news that are there. Jaise ki Kishan Rin portal and door-to-door Kishan credit card campaign launched in New Delhi today. So again, this will particularly show you all the important information that is there. Iske alawa for phase 2 also you will get the article that are important for your essay as well as the ARD static part of your paper 2 phase 2. I hope यहाँ से you get all the information की इन online sources को आपने use कैसे करना है. इसके अलावा क्या EduTab आपके लिए कुछ नहीं कर रहा? Never the case. तो EduTab की there are certain playlist, again you will have to follow. यहाँ पे for ARD current affair की आपकी playlist है. The classes are taken by Shamli ma'am. सारी updated आपको current affair मिल जाते हैं related to ARD here, so follow this. इसके अलावा what you have the journal awareness की दो पर्टिकुलर, एक तो डेली न्यूज आती है दैट यू कैन सी, ये डेली लेवल पे फॉलो कर सकते हो. अदरवाइज जो आपकी वीकली न्यूज है फॉर मंथली करंट अफेयर्स वो आपको मिल जाती है यहाँ पे टॉप 50 टॉप 100 एमसीक्यू के फॉर्म में. क्लासेस आर टेकन बाय देवांशु सर, ये कंटिन्यूअस रेगुलरली क्लास आती है, दैट यू कैन ऑल्सो वॉच. इसके अलावा पीआईबी इफ यू फील लाइक, आई नो पीआईबी ईजी नहीं होता कवर करना, सो उसके लिए गुरकिरत सर का सेशन आते हैं. यू कैन टेक दी हेल्प ऑफ दिस सेशन, वहां से आपको ईजिली अंडरस्टैंडिंग में मिल जाएगी कि क्या इंपॉर्टेंट है और कैसे उसको करना है, आपको ये भी पता चल जाता है. राइट, इसके अलावा स्कीम्स के लिए पर्टिकुलरली आपने क्या करना है, स्कीम्स के लिए अगेन पीआईबी आई हैव शोन यू, उसकी हेल्प लोगे. विकास पीडिया की आप हेल्प ले सकते हो. देन जो हमारी प्लेलिस्ट है दैट यू विल हैव टू फॉलो. राइट, विकास पीडिया कैसे यूज करना है, देखो विकास पीडिया इज इजी सोर्स. यू विल हैव टू टाइप द नेम ऑफ द स्कीम फॉलोड बाय विकास पीडिया. इफ दैट पर्टिकुलर स्कीम इज इन न्यूज और इट इज देयर, इट विल शो यू. Also, Wikipedia is also available in the regional languages. If you are comfortable with Hindi, if you are comfortable with Gujarati, Uriya, you will get the news in that particular language. So, it becomes, you know, thoda sa student friendly bhi ho jati hai website. So that is why I have written the name of this particular website here again. Now, reports ke liye, again, do not go looking for each and every report because report is a little टैकी पार्ट. देखो इफ द रिपोर्ट इज रिलीज बाय सम इम्पॉर्टेंट इंटरनेशनल बॉडी सच एज यू एन यू एन एस सी समथिंग लाइक दैट आई एम एफ डब्ल्यू टी ओ,
but it is not concerning or it is not talking about anything related to government, then it will not be covered in PIB. So where it will be covered? It will be covered in Live Mint, that you will have to refer to. But again, let's say the annual report of Agriculture Ministry is out. Will Live Mint cover it? No. Will PIB cover it? No. Then how can you do these kind of reports? So for that, you can utilize the report and analysis. And same, if you are not comfortable, let's say you also want to read it, ki you need to have some material, then go in the website of the ministry and download that particular report. But again, it is going to be a very hectic and very cumbersome task. Right now, if you want to prepare for this year's examination, best strategy would be to go for this particular reports and the coming session that we'll have on Sunday on ARD reports and ARD current affair, a complete ARD strategy for the ARD current part. So you can join us on Sunday also and watch this video. So that will be it from my side. If there are any further doubt, any question that you have related to the sources, that you can tell me. But abhi ek baj gaya hai, that is of descriptive English. I did know ki aap bhi bhool gaye ho, but do not worry, I didn't forget it. So descriptive English ke liye, what you have to do, descriptive English ke liye, first mein, to understand the technicalities and to get the examples, you will utilize the descriptive English, RBI, NABARD ki, SEBI ki, that the series is there, so that you know how to write essay, what to write in essay, what not to write in essay, how to make your essay perfect. That you will try to learn. Iske alawa, once you write the answer on your end, what you will have to do, you will have to take the help of Grammarly. So just either download the extension for this or go in the YouTube or go in the Google, type Grammarly, type your answer. It will show you all the mistakes that you have made. Right. Iske alawa, for answer writing, we also have a series running at 5 p.m. Surbhi ma'am series leti hai. Go join this. Usko dekho, live series aa rahi hai. Answer likho. Have your answer checked and get the feedback on those answers. So that will be it from my side. Ab jaake ye video complete hui hai. इसके अलावा इफ यू आर सेल्फ प्रिपेयरिंग बट यू स्टिल वॉन्ट सम काइंड ऑफ स्ट्रक्चर, क्योंकि लास्ट मिनट टाइम है, वट टू डू, वट नॉट टू डू, हाउ टू कवर होल सिलेबस इन टाइम, सो फॉर दैट वी हैव क्विक रिविजन बैच. दिस इज द लास्ट एफर्ट फ्रॉम आर साइड सो दैट यू पीपल आर एबल टू प्रिपेयर फॉर दिस ईयर NABARD एग्जामिनेशन इन अ वेल स्ट्रक्चर्ड मैनर. हेयर वी विल कवर द सिलेबस, होल सिलेबस इन 3 weeks विद 70+ hour live classes. 70 hour नहीं, उससे ज़्यादा ही time लगने वाला है, but 3 weeks के अंदर we will complete the syllabus for you. But ये हमारे साइड से होगा, आपके साइड से इस पर एफर्ट आपने डालने हैं. सो 4 hours की अगर हम क्लास ले रहे हैं तो 2 hour की प्रैक्टिस मुझे आपके साइड से चाहिए. अभी इसमें एडमिशन ऑलमोस्ट क्लोज हो गए हैं, बहुत ही लिमिटेड सीट्स बची हुई हैं. सो आई वुड रिकमेंड यू, आज इसके एडमिशन क्लोज हो जाएंगे, गो फॉर इट. हो सकता है जब तक आप जाए सीट्स खत्म हो जाएं, सो डू नॉट वेट. इफ़ यू वांट दिस कोर्स, गो फॉर दिस. बट इस कोर्स को ऐसे ही नहीं ले लेना कि गए एंड कोर्स बाय कर लिया. डोंट फॉरगेट टू यूटिलाइज द कोड ऑफ NABARD 80 सो दैट यू गेट 80% ऑफ ऑन दिस कोर्स. सो दैट विल बी इट फॉर माई साइड. लेट मी थैंक यू फर्स्ट ऑफ ऑल. एंड इफ यू वॉन्ट द PDF ऑफ दिस वीडियो, यू विल हैव टू गो और join our Telegram channel. And if you want to be updated ki what we are planning for NABARD, what is going to happen in NABARD marathon, kab se shuru ho rahe hain, every news, so just join our YouTube channel and turn on the notification. So that will be it. Thank you so much. I hope you will have a nice day.